हेलो दोस्तों, मेरे पास आज एक अंकल आए, बोले हमारी टीवी में आवाज़ नहीं आ रही है। तो मैंने कहा टीवी ले आओ दुकान पर, मैं ठीक कर दूंगा। बोले मैं बूढ़ा आदमी हूँ, टीवी नहीं ला सकता। तो मैंने उनका बॉक्स मंगवा लिया, डीटीएच का बॉक्स मंगवा लिया दुकान पर। और आप देखिए, मैंने बॉक्स के अंदर स्पीकर लगा दिया छोटा सा, ये देखिए। अब इसी स्पीकर से आवाज़ आ जाएगी इसी बॉक्स में, और टीवी पे वीडियो दिखी जाएगा उनको। तो ये ऐसे इनका आसान काम हो गया, टीवी लानी नहीं पड़ी और आवाज़ की प्रॉब्लम बॉक्स से ही मैंने सोल्व कर दी। दोस्तों, ऐसी जानकारी मैं और देता रहूँगा। आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि मेरा चैनल बहुत ही पीछे चल रहा है। मुझे 1 साल हो गया वीडियो बनाते हुए, और सब्सक्राइब आप देख लीजिए, थोड़े सही है। तो प्लीज़ दोस्तों, सपोर्ट। थैंक यू।